अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अबूबकर और आप देख रहे हैं बेस्ट ऑटो सोल्यूशन। तो फ्रेंड, आज हमारे पास दो चार्जर 2016 मॉडल है। तो इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये कैमरामैन अगर करीब आए तो ये चेक करें, यहाँ पे सिर्फ ना ऑफ लिखा आ रहा है। ठीक है, मीटर के अंदर कोई लाइट नहीं है, कुछ नहीं है, सिर्फ ये छत की लाइटें जो है ना वो ऑन है। बाकी गाड़ी टोटली जो है वो खामोश है, कोई मूवमेंट नहीं है गाड़ी के अंदर। तो गाड़ी को मैं चेक कर चुका हूँ, गाड़ी के अंदर जो है ना वो करंट के रिलेटेड नहीं है कोई भी फॉल्ट। गाड़ी में जो फॉल्ट है वो कैन के रिलेटेड है। जैसे कि मैं अभी आपको चेक करवा देता हूँ, ये ब्रेकआउट बॉक्स हमने लगाया हुआ है, ये चेक करें। ठीक है, ये यहाँ पे ये कनेक्टर जो है हमारा OBD2, इसके अंदर हमने लगाया हुआ ब्रेकआउट बॉक्स को। ठीक है, तो ये हमारे पास वोल्टेज टेस्टर है, इसे हम आपको चेक करवाते हैं। इसमें ये चेक करें, ये जो है ना कैन लो की वायर है और ये हमारी कैन हाई की है। ये हमें ना पॉइंट मिल जाते हैं, हम आसानी से इसके ऊपर काम कर सकते हैं जो भी हमने करना हो ब्रेकआउट बॉक्स लगा के। तो ये चेक करें, यहाँ पे ये जो कैन की वायर है उसमें 12 वोल्ट आ रहे हैं, जो कि किसी हालत में नहीं आने चाहिए। ठीक है, इसी तरह अगर हम कैन हाई की बात करें तो उसमें भी इसी तरह ही है। ठीक है, तो यानी कि हमारी कैन जो है वो डिस्टर्ब है कहीं से, या तो कहीं से मॉड्यूल कोई ना कोई शॉर्ट हो चुका है, या फिर हमारी रास्ते में से कहीं से किसी मॉड्यूल की वायरिंग, जो कैन वायरिंग है, कैन बस है, वो हमारी डिस्टर्ब है, ख़राब है, शॉर्ट हो चुकी है जो है प्लस के साथ, बैटरी के साथ। ठीक है, तो अभी हम स्टेप वाइज आपको बताते हैं कि जब हमें इस कंडीशन में गाड़ी मिलती है तो हमने क्या करना है, क्या चीज़ें चेक करनी है और किस तरह करनी है। तो जैसे कि अभी आप ये चेक करें, ये हमारा जो स्टार्टर कनेक्टर है कैन का। ठीक है, इसमें ये दो वायरों वाले जो कपलर आपको छोटे छोटे नज़र आ रहे हैं, ये मुख्तलिफ मॉड्यूल में जा रहे हैं, मुख्तलिफ मॉड्यूल की यानी कैन बस है। ठीक है, तो ये स्टार्टर है, इसी तरह स्टार्टर कनेक्टर है, इसी तरह ये लेफ़्ट में, ये लेफ़्ट में, इसी तरह राइट में भी है। ठीक है, तो दोनों तरफ से हमने उतार के देखना है, जैसे कि हम देख चुके हैं। अभी मैं आपका जो है वक्त ज़्यादा नहीं लूँगा क्योंकि मैं चेक कर चुका हूँ। तो मैं आपको फाइनली जो है आपको फॉल्ट की तरफ लेके जाऊँगा कि फ़ॉल्ट बेसिकली है क्या, गाड़ी हमारी स्टार्ट क्यों नहीं हो रही। ना तो इग्निशन है और ना ही क्रैंकिंग, तो बाद के मसले हैं ना। पहले ये कि इग्निशन ही ऑन नहीं हो रहा, कोई मूवमेंट नहीं है। ठीक है, तो ये हमने उतार के देखने होते हैं कि जौन सा मॉड्यूल शार्ट होगा ना, वो हमें पता चल जाएगा। ये कपलर उतारने से अगर कोई मॉड्यूल शार्ट है तो हमारी जिस कपलर के उतारने पे हमारी ये कैन जो है ये हमारी नॉर्मल होती है। नॉर्मल वोल्टेज जो है इसके, जो मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे हाई वायर जो है, जो हमारी हाई कैन की लाइन है, उसमें होते हैं 2.5 से 3.5 के दरमियान अप डाउन होते रहते हैं। अगर हम बात करें कैन लो की तो उसके अंदर जो है, जो कि अभी आपको 12 वोल्ट नज़र आ रहे हैं, वो है 1.5 से 2.5 के दरमियान अप डाउन होते हैं। ठीक है, जो कि अभी बिल्कुल गलत चल रही है, सही नहीं है। इसी वजह से हमारी गाड़ी, क्योंकि वो सिग्नल मॉड्यूल्स ने आपस में बातचीत करनी होती है, वो बातचीत उनकी नहीं हो पा रही, जिसकी वजह से गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं हो पा रही। ठीक है, क्योंकि उसके जहाँ से सिग्नल गुजरना है वहाँ पे करंट आ गई है। तो अभी हमें क्या, ये चेकिंग हमने इधर से भी कर ली है, ये उतार के देख लिए हैं सारे, यहाँ पे मसला नहीं है। इसके साथ जो भी कनेक्टेड जो है मॉड्यूल, उनके अंदर मसला नहीं है। इसी तरह अगर आप कैमरामैन इधर दिखा सके ज़रा, तो ये इसी तरह ये जो है हमारा राइट साइड पे कनेक्टर है, इसमें भी ये भी हम सारे उतार के देख चुके हैं। इसके अंदर भी कोई मसला नहीं है, यानी कि इसके कनेक्टेड जो इसके साथ कनेक्टेड मॉड्यूल्स हैं उनके अंदर भी मसला नहीं है। ये भी हम सारे उतार के देख चुके हैं। ठीक है, तो अभी हम आपको लिए चलते हैं जो हमारा सही जगह पे, जहाँ पे फॉल्ट है वहाँ पे लेके चलते हैं। तो उसके लिए हमें ट्रंक ओपन करना, और ट्रंक ओपन करके पीछे भी इसी तरह, जैसे कि हमें ये लेफ़्ट राइट में मिल रहे हैं ना, इसी तरह हमें ट्रंक ओपन करने पे बैटरी से थोड़ा सा आगे जाके हमें मिलता है कवर हटा के। वो हमने सब कुछ हटाया होगा, आपका टाइम नहीं लेंगे। तो वहाँ पे आपको दिखाते हैं कि हमने कौन सा कपलर उतारा और वो कपलर किस चीज़ का है और मसला क्या है बेसिकली गाड़ी के अंदर। आए चलते हैं पीछे। अच्छा, तो ट्रंक हम इसका ओपन कर चुके हैं, पहले ही ओपन है। तो इनसाइड जाते हैं और आपको बताते हैं कि हमें करना क्या है और कहाँ से हमारी गाड़ी ठीक हुई है, क्या मसला है, गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है क्या। छोटा सा मसला है तो, लेकिन गाड़ी नहीं स्टार्ट हो रही, बड़ा मसला बना हुआ है। ठीक है, इसे हमने कैसे सॉल्व करना है, ये वही सीन जैसे कि आपने लेफ़्ट राइट में फ्रंट में देखा है, डैशबोर्ड के नीचे इस तरह के हमें ज्वाइंटर मिले हैं। ठीक है, स्टार्टर कनेक्टर जो हैं। ठीक है, इसी तरह ये पीछे भी हमें मिलते हैं। तो यहाँ से भी हमने उतार के देखना है कि जिस मॉड्यूल का कपलर उतारने पे गाड़ी हमारी सही होती है, कैन हमारी नॉर्मल होती है, वहाँ पे हमारी गाड़ी स्टार्ट होगी। तो ये मैं सब कुछ चेक कर चुका हूँ। तो अभी कुछ भाइयों को जो है ना वो कैन के रिलेटेड अगर
पता है तो उन्हें तो सही समझ आ रही होगी कि मैं बात क्या कर रहा हूँ। तो अगर किसी भाई को कैन के रिलेटेड नहीं पता तो वो भी कमेंट बॉक्स में आपके अपनी जो है ना डिमांड बता सकता है कि हम उसके लिए जो है वो कोशिश करेंगे कि अपने अकाउंट के ऊपर, इस यूट्यूब चैनल के ऊपर जो है वो हम आपको कैन के रिलेटेड जो है ना वो इन्फॉर्मेशन दे सकें कि हमारी कैन सिस्टम जो है वो कैसे वर्क करता है और हमने इसकी टेस्टिंग वगैरह जो है होती है वो कैसे करनी होती है। ठीक है, तो अभी जो है ना मैं वो कपलर जो है ना वो उतारूँगा जिसका मसला है इस मॉड्यूल का। ये 3 नंबर जो है ना यहाँ से इस साइड पे, मतलब जो भी हो, नंबरिंग को आप छोड़ो, जहाँ से भी जो भी हो, जिसके उतारने भी आपकी गाड़ी सेट हो। ये चेक करें, ये वाला हमने उतारा है तो गाड़ी अभी हमारी सेट होगी। ये भी आपको बताते हैं कि ये है किस मॉड्यूल का, कौन सा मॉड्यूल शार्ट है और मसला है कहाँ पे, मॉड्यूल के अंदर मसला है या फिर वायरिंग के अंदर मसला है, वो भी आपको सब कुछ बताएंगे। अभी हम चलते हैं फ्रंट पे और गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाते हैं आपको। तो आए अभी हम चेक करते हैं कि हमारे वोल्टेज जो है, क्योंकि हमने वो जो कपलर जो मैंने आपको बताया कि शॉर्ट है मॉड्यूल, उसका कपलर हमने उतार दिया है। तो अभी वोल्टेज जो है ना वो आपको चेक करवाते हैं। ये हमारी जो है ना 14 नंबर वायर है, कैन लो में चेक कर लेते हैं। ये चेक करें, अभी 0 वोल्टेज दिखा रहा है। ठीक है, और इसके अलावा जो हमारी कैन हाई है, कैन हाई में भी चेक कर लेते हैं। ये भी अभी 0 वोल्ट दिखा रहा है। उसकी रीज़न ये है कि अभी हमारी गाड़ी जो है ना वो कैन सिस्टम जो है हमारा स्लीपिंग मोड में, क्योंकि गाड़ी का इग्निशन हमने ऑन नहीं किया हुआ। जब हम इग्निशन ऑन करेंगे तब ये स्लीपिंग मोड से निकलेगी गाड़ी का जो कैन सिस्टम है, तब ये के वोल्टेज आने शुरू हो जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि कैन लो कैन हाई के जो वोल्टेज होते हैं उसी तरह के फ्लक्चुएट करेंगे, अप डाउन होंगे। तो अभी हम चलते हैं इग्निशन की तरफ। चेक करें, ये यहाँ से हम इग्निशन ऑन करते हैं। ठीक है, ये देखें इग्निशन ऑन हो गया। मीटर चेक करें, मीटर के अंदर लाइटें शाइटें आ गई सारी। अभी हम जो है गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। गाड़ी भी हमारी इंशाल्लाह स्टार्ट होगी, क्योंकि हमारा जो मसला था कैन के रिलेटेड वो हमने सॉल्व कर लिया। वही जो है ना अभी कैन सिस्टम सही है। ठीक है, तो ये चेक करें, गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्टार्ट हो चुकी है। आरपीएम चेक करें आप। ठीक है जी, तो अभी हम ये अभी कैन चेक करें। अभी जो मैंने अभी आपको बता रहा था, ये चेक करें, अभी कैन सिस्टम चेक करें। ये कैन लो है हमारी। ठीक है, ये चेक करें, इधर तवज्जो करें अगर तो आपको समझ आ रही हो तो 1.5 से 2.5 तक जा रहे हैं। ठीक है, ये हमारी है कैन लो की वायर। इसी तरह ये हमारी कैन हाई की जो वायर है, इसमें 2.5 से 3.5 तक अप डाउन होते हैं। और ये दोनों अभी बिल्कुल एक्यूरेट चल रही हैं, सही चल रही हैं, बेहतरीन चल रही हैं और गाड़ी भी हमारी बेहतरीन स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन बात यह है कि अभी भी आपको ये नहीं पता कि हमारी गाड़ी में मसला था क्या और कहाँ पे था मसला। तो वहाँ पे आपको लिए चलते हैं और बताते हैं कि मसला बेसिकली है कहाँ पे था। तो ये गाड़ी हमारी डोज है और इसके अलावा क्रेसलर फैमिली की जो भी जितनी भी गाड़ियाँ तकरीबन उनमें आपको इस तरह के कनेक्टर जो है ना वो मिल जाते हैं। इसमें ये होता है कि आपको आसानी होती है गाड़ी को क्लियर करने में, चेक करने में कैन सिस्टम को। ठीक है, तो अदरवाइज़ किसी भी और गाड़ी में अगर इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो गाड़ी इसी तरह मसला करेगी, गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। ठीक है, तो उसमें आपने क्या करना है, आपने इसी तरह आपने कैन लो और कैन हाई के वोल्टेज जो है ना वो चेक करने हैं, जो कि सही होने चाहिए, तभी गाड़ी आपकी स्टार्ट होती है, तभी उसका सिग्नल मिलता है। तो सिग्नल से ये है कि बहुत सारे मॉड्यूलों की जो है ना, मेन मॉड्यूलों जो है ना वो जब तक आपस में बातचीत नहीं करते तो गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं होती। तो इसमें तो हम कनेक्टर उतार के देख लेते हैं कि सारे मॉड्यूलों के कनेक्टर हमारे हाथ में। अच्छा, तो वो गाड़ी जिसमें आपको इस तरह कनेक्टर नहीं मिलते उसमें आपने जो है ना वो ये करना है कि आपने मॉड्यूल को उतार के देखना होता है। सारे मॉड्यूल जितने भी गाड़ी में लगे हैं वो आपको उतार के देखने पड़ेंगे, चेक करने पड़ेंगे, फिर ही जाके आप गाड़ी को क्लियर कर सकेंगे। तो एक तो तरीक़ेकार ये है कि आप वोल्टेज से जो है ना चेक कर सकते हैं कि हमारी गाड़ी की कैन सिस्टम जो है वो किस तरह चल रहा है, या ऑसिलोस्कोप से। वो तो ऑसिलोस्कोप जो है ना हर बंदे के पास की बात नहीं है, मतलब ना तो मेरे पास भी नहीं है वो तो बाकी या फिर आप ओहम में भी इसे चेक कर सकते हैं। वो भी तरीके का जब कैन के ऊपर वीडियो बनेगी तो वो हम जो है ना वो बेसिक सारी चीज़ें समझाएंगे कि हम कैन सिस्टम को कैसे चेक कर सकते हैं। ये तो गाड़ी में के अंदर फॉल्ट है, तो जिस फॉल्ट के ऊपर हमने वीडियो बनाई है, तो गाड़ी अभी स्टार्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी हम आपको लिए चलते हैं बैक साइड पे, जहाँ पे हमारी गाड़ी का फॉल्ट है, जिस मॉड्यूल के अंदर छोटी थी जिसकी वजह से हमारा जो है ना वो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। तो गाड़ी को बंद कर लेते हैं और चलते हैं, आपको दिखाते हैं। ये जी इधर आए जी। अच्छा, ये चेक करें, ये चेक करें, ये वाला जो कनेक्टर हमने जो उतारा है, ठीक है, ये भी हमने यानी कि ये देखना है कि ये है किस चीज़ का है। तो इसको मैं इसकी वायरिंग को जो है ना ट्रेस चुका हूँ। वायरिंग हमारी आ रही है हमारी राइट साइड, राइट रियर में। ये चेक करें, इधर है राइट रियर में जो है ना, ये राइट रियर में ये हमारा मॉड्यूल लगा हुआ है। ये चेक करें, TPMS ECU
TPMS ECU जो कि टायर प्रेशर को मॉनिटर करता है, ये वाला मॉड्यूल। और ये अगर कैमरामैन सही से फोकस करे, ये चेक करें, ये इसकी वायरिंग जो है ना वो छिली हुई है, यानी कि गाड़ी कहीं से एक्सीडेंट हुई है, क्या सीन है जो भी है। गाड़ी बाहर से ही आई है अभी, तो इसी हालत में आई है कि गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं है, ठीक है। तो ये कंडीशन चेक करें, ये बस ये कैन की वायर है, वो ही एक नीली और पीली वायर जो है ना वो वहाँ से आ रही है, ये चेक करें, ये हालात उसके, ठीक है। यही प्रॉब्लम है, ठीक है। तो यही प्रॉब्लम है, तो अभी हम इसे जो है ना वो क्लियर करेंगे, टेपिंग करेंगे अच्छे से, ताकि हमारा TPMS का ECU वो भी वर्क करे सही से, क्योंकि हमें टायर प्रेशर जो है ना वो हमें मीटर के अंदर मिल सके। तो इस तरह की वीडियो जो है ना वो हमारी इस चैनल के ऊपर जो आती रहेंगी। इसके लिए ये है कि आपको चैनल को जो है ना वो सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो अपलोड करें तो वो सबसे पहले जो है ना वो आपके पास पहुँचे।